135 किलो का ये बिट्टल का मेल है। फारूक जी हमें बताइए क्या स्पेशल है? तो इसका आप सिंग देख लो, मुन्नोस देख लो, बाद में पंच देख लो, आई बॉल देख लो, कान 21 इंच है, फिर झालर देख लो, इसका पैर देख लो, रेड एक से बेल से ज्यादा बड़ा दिख रहा झालर है। दिखाइए, झालर। झालर देख लो, ये झालर देख लो आप। बाप रे, फिर पीछे इसका का हिस्सा। चेस्ट देख लो, पेटा देख लो। अभी संतोष भाई आपको यकीन नहीं होगा, इसको खुराक खाली मैं 100 ग्राम दे रहा हूँ, वेट गेन ज्यादा हो रहा है बोल के। अच्छा, खुराक बहुत कम डाइट दे रहा तो हूँ, ये बहुत कम। आपके फार्म पे आपने ये ब्रीडिंग के लिए मेल रखा है। ब्रीडिंग के लिए मेन। तो दोस्तों प्रॉपर मेल क्या होता है अभी हमने आपको बताया। ये रील को हर किसान भाई तक शेयर कीजिए।